आज हम पढ़ेंगे कफ रेमेडीज़। वैसे तो बहुत सारी मेडिसिन है होम्योपैथी में, बट कुछ जो मेन मेडिसिन है उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। 8 मेडिसिन। तो इसके लिए मैंने एक ट्रिक बनाई है। पल्स सर का दिल बेकरार है खांसने को। यहाँ खांसने से मतलब है कफ। पल्स सर SIR का दिल बेकरार है खांसने को। यहाँ पल्स से मतलब है पल्सेटिला, S से मतलब है स्पॉन्जियोटोस्टा, I से मतलब है इपिकाकुआना, R से मतलब है रेमेक्स, K से मतलब है कालीबाइक्रोमियम, D से मतलब है ड्रोसेरा, I हम पहले ले चुके इसलिए I नहीं लेंगे, L से मतलब है लाइकेसिस, B से बेकरार के B से मतलब है ब्रानिया अल्बा। इसमें हम 8 मेडिसिन के बारे में चर्चा करेंगे, बाकी है तो बहुत मेडिसिन। तो इस वीडियो में हम सिर्फ 2 मेडिसिन के बारे में बताएंगे, पल्सेटिला और स्पॉन्जियोटोस्टा, और बाकी 6 मेडिसिन के लिए हम पार्ट 2 बनाएंगे। आपको ये ट्रिक फिर से बता दे रहा हूँ। पल्स सर का दिल बेकरार है खांसने को। पल्सेटिला, स्पॉन्जियोटोस्टा, इपिकाकुआना, रेमेक्स, ड्रोसेरा, कालीबाइक्रोमियम, लाइकेसिस, ब्रानिया अल्बा। 8 मेडिसिन। चलिए स्टार्ट करते हैं 1 बाई 1। सबके सिम्टम बताऊँगा मैं, सब मतलब कैसा कफ है, क्या क्या सिम्टम्स है। इसमें सिर्फ 2 ही, पल्सेटिला, स्पॉन्जियोटोस्टा। तो पल्सेटिला का पहला सिम्टम्स है लूज इन द मॉर्निंग एंड ड्राई इन द इवनिंग एंड नाइट। मतलब इसका जो कफ होता है वो सुबह के टाइम लूज होता है, और इवनिंग एंड नाइट शाम और रात के समय ड्राई होता है। दिन में सुबह तो लूज होता है और शाम को रात में ड्राई होता है। और मस्ट सिट इन द बेड टू गेट रिलीफ, जैसे बेड में रिलीफ मिलता है। इसका जो एक्सपेक्टोरेशन होता है वो थिक होता है, पुरलेन पस लाइक होता है, स्लिमी थोड़ा होता है, स्वीट मीठा होता है, साल्टिस नमकीन होता है। एक्सपेक्टोरेशन थिक, पुरलेन, स्लिमी, स्वीट, साल्टिस। और इसका 4th सिम्टम है हैकिंग फ्रॉम टिंगलिंग इन द एपिगैस्ट्रियम। एपिगैस्ट्रियम ये एब्डोमेन का अपर पार्ट होता है, और इसमें टिंगलिंग एंड हैकिंग सेंसेशन होता है। चेस्ट ऑफ पेस्ट एज बाई ए लोड, मतलब चेस्ट पे लोड जैसा फील होगा। पल्सेटिला 4 सिम्टम्स होंगे। अब हम स्टार्ट करेंगे स्पॉन्जियोटोस्टा। स्पॉन्जियोटोस्टा में क्या होता है, हॉलो कफ लाइक ए बार्किंग सील। इसका जो कफ होता है हॉलो होता है, बार्किंग सील। बार्किंग मतलब होता है जिससे कुत्ता नहीं भौंकता, उस तरह। और इस सेकेंड सिम्टम इसका होगा स्पाज्मोटिक होता है, कॉन्स्ट्रिक्टिव होता है, पेन इन द चेस्ट, पेन इन द वोकल कॉर्ड। स्पाज्मोटिक मतलब कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाता है। स्पाज्मोटिक मतलब जैसे कुछ फंसा हुआ है ऐसा कुछ लगेगा, मतलब कफ वो उसके ऑब्स्ट्रक्शन होगा, मतलब कॉन्स्ट्रिक्शन होगा, मतलब कॉन्स्ट्रिक्टिव होता है। पेन इन द चेस्ट, चेस्ट में पेन होगा। पेनफुल वोकल कॉर्ड, मतलब वोकल कॉर्ड में भी पेनफुल होगा, वोकल कॉर्ड भी पेनफुल होगा। स्पॉन्जियोटोस्टा इसमें एम्यूलेशन है ईटिंग से, ड्रिंकिंग से। जब इसमें कुछ खाता है कुछ पीता है तो उसको आराम मिलता है। रॉनेस एंड बर्निंग इन द चेस्ट, चेस्ट में रॉ फील होगा, बर्निंग सेंसेशन होगा, चेस्ट फील होगा। ड्राइनेस इन म्यूकस मेम्ब्रेन, मतलब म्यूकस मेम्ब्रेन में ड्राइनेस, सूखा सूखा म्यूकस मेम्ब्रेन लगेगा। बल्कि ड्राइनेस तो ब्रोनिया का फीचर है, इसमें हर जगह ड्राइनेस फील होता है। इसका एम्यूलेशन क्या है स्पॉन्जियोटोस्टा का, कोल्ड थिंग से एम्यूलेशन है, कोल्ड ड्रिंक से एग्रावेशन है, एक्साइटमेंट से एग्रावेशन है, स्वीट से एग्रावेशन। इसमें एम्यूलेशन वार्म थिंग से होगा, वार्म थिंग से एम्यूलेशन। तो फिर ये हमारी टिक हो गई, पल्स सर का दिल बेकरार है खांसने को। ये आप इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बाकी 6 मेडिसिन के बारे में अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।